तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और वीडियो के अंदर। तो आज हम अपने ट्रैक्टर से जा रहे हैं बालू भरने। तो हमारे पास जेसीबी भी है, इससे लेके चलते हैं अपने ट्रैक्टर और जेसीबी के दोनों साथ साथ लेके चलते हैं। ट्रैक्टर जेसीबी दोनों साथ साथ जाएगी। तो अब इसे लेके चलते हैं। ट्रैक्टर जेसीबी के साथ हम जा रहे हैं नदी पर बालू लाने, जो हमारे पास दो। अब इसे हम लेके चलते हैं ट्रैक्टर और जेसीबी को बालू लाने। तो हमारा ट्रैक्टर और जेसीबी तो हमारा बहुत आगे निकल गया भाई, वो हमारी जेसीबी जा रही है। तो हम पहुंच चुके हैं नदी पर, वो रही नदी। ये अपना ट्रैक्टर उड़ नहीं पा रहा, अपना जेसीबी पहले से वहाँ पहुँच चुकी है भाई। तो क्या हुआ, हम फिर से लेके चलते हैं अपने ट्रैक्टर को। तो भाई चढ़ गया। अब ट्रैक्टर को धीरे धीरे खाली उतार देते हैं नीचे। तो इधर पहाड़ों के लगते लेके आएंगे अच्छी क्वालिटी के बालू। इधर लेके चलते हैं। सबसे पहले उधर को देखता है, क्या सुंदर नज़ारा है नदी का भाई। हम नदी उस पार लाएंगे पहाड़ों लगते। तो उससे पहले अब अपने जेसीबी को भी उतार लेते हैं। क्या हैवी ड्राइवर जो होता है पहले से जगह उतार लेता है। तो लेके चलते हैं। ट्रैक्टर हमारा उतार है, यू बैग देखते हैं इसमें है ही। इसको लेके चलते हैं भाई। इसी के इस पार लाएंगे बालू, क्योंकि हम लोग ने बालू नहीं किया। तो हम पहुँच चुके हैं इस बार नदी के। कितने खतरनाक नज़ारा है भाई साहब। अब अपने ट्रैक्टर को भी लेके चलते हैं भरी वो रूट में जेसीबी। अरे भाई ये तो अटक गया भाई, इसे लेके चलते। क्या भी खतरनाक नज़ारा है। अब इसे लेके चलते हैं इधर। अगर गिर गए तो इधर पुल के खाले तो सीधा नीचे ही गिर जाएंगे। ये आ गए हम इधर। अब अपने जेसीबी को लगा देते हैं नदी में। अच्छी क्वालिटी के बालू ले रही है तो हमें अंदर जाना पड़ेगा। तो हम बालू ट्रैक्टर को हम लगा देते हैं नदी के अंदर। बकेट को खाली रख लेते हैं जिससे आगे जाएंगे। अब लेके चलते हैं इनसे। हम भी अपने ट्रैक्टर को नदी में उतार देते हैं, तभी तो बालू भर जाएगी भाई। तो भर गई बालू भाई। बालू भरवा रहे भाई। ये तो अपना ट्रैक्टर भी डूब गया भाई। वो कितना गहरा है देखो, नीचे से दिखाते हैं, नीचे से कितना गहरा है भाई। तो ट्रैक्टर ही सो गया भाई। अरे तो निकाल पाना नहीं तो हम बता रहे थे ना भाई कितना गहरा है, कितना गहरा है भाई, क्या आप देख सकते हैं। अब इसे हम लेके चलते हैं ऊपर। देखा अपना भाई पूरा ट्रैक्टर ही उड़ गया था। इसीलिए कहते हैं बालू बहुत रिस्की काम है भाई। अब अपने जेसीबी को तो भी निकालना भाई। अरे भाई ये भी डूब गई। अब भाई अपने जेसीबी को भी निकाले, कितना डूब गया भाई। मशीन थोड़ा सा ही दिख रही थी, ये तो अटक गई है मशीन। लेकिन मशीन निकालते हैं यहाँ से, तुम्हें तो पुलिस आ जाएगी भाई। पुलिस आ जाएगी भाई, बहुत दिक्कत पड़ेगी हमें। तो अपने हम ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। अरे भाई ये तो फंस गया। अरे भाई, अरे
इसे हम लेके चलते हैं। तो भाई हम चलते हैं, लेकिन अरे भाई यहाँ से पुलिस आ गई। तो पुलिस हमें कह रही है रुको रुको, तो हम इसे उतर कर पुलिस वाले भाई से, पुलिस अंकल कह रहे हैं मैं रिश्वत दो, तो इतनी रिश्वत दे के कहते हैं जाओ। तो यहाँ से हम अपने सभी को बुला लेते हैं। तो पुलिस वाले को हमने रिश्वत दे दी। तो अब हम जल्दी जल्दी यहाँ से लेकर निकल लेते हैं अपने ट्रैक्टर से, क्योंकि यहाँ पर बहुत खतरा है भाई साहब। अपने ट्रैक्टर से लेकर चलते हैं यहाँ से, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर चढ़ाई चढ़ानी पड़ेगी। देखते अपना ट्रैक्टर चढ़ता है या नहीं। अरे भाई पूरी कोशिश की थी अपने ट्रैक्टर में, लेकिन नहीं, कोशिश करने वाले की हार नहीं होती। अब यहाँ से हम अपने ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। हमें लगता है अपने जेसीबी बुलानी पड़ेगी। फिर से एक बार कोशिश करते हैं। अपने जेसीबी को बुला लेते हैं इधर से, ट्रैक्टर की एक बार फिर से चढ़ाते हैं, देखते हैं चढ़ पा जाए नहीं। अपने जेसीबी को लेके चलते हैं, इसी से हम अपने ट्रैक्टर को चढ़ाएंगे। बैठ कर लेते हैं दोनों को कर देते हैं। तो भाई चलने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो भाई अपने जेसीबी से लेके चलते हैं, आगे से टोकन करेंगे, पीछे से करने पर भी तो भाई निकल ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि अब हम आगे से लेके चलते हैं तो टोकन करेंगे। अपनी जेसीबी कितनी आराम से चले भाई, जिसे हम कर रहे हैं आगे से टोकन करेंगे। ये रात में देखता है हमने ट्रैक्टर वाली जेसीबी खतरनाक मॉडिफाई करवा रखी है, कमेंट में जरूर बताना। अब हम जल्दी से, अरे भाई तो पुलिस